And welcome all of you students. Sorry for the slight delay in starting the class. Hi, welcome to this session. Session 2 on satellite communications. Session 2 in SATCOM is to teach you the idea of free space propagation equation. And it is to help you to understand the link budget calculations. Kafi complicated dikhti hai. Link budget calculations, but quite easy, simple, quite simple, students. Just don't worry about it. I'll help you how simple it is. So welcome all of you to Unacademy, and this is the major activity this month, Master Blaster previous year question series, Utkrist for the YouTube sessions for the upcoming batches, Unacademy Compact for all your scholarship requirements, and the Team Electrical, Team EC. We are always there to help you, students. So everything fine. I hope you're all doing great. Happy weekend. Stay safe. So that's from my side, students, starting with SATCOM. So if you're all ready, let's start off with SATCOM basics. Welcome to Unacademy Flux, Suresh, VSR. Can you give a small confirmation, those are in the live, if everything is fine? Class shuru kare. Right, so I think everything is fine. Chaliye, Saturday 6:30 session on SATCOM, and today's agenda is satellite link budget equations. Before I start satellite link budget equation, students, mujhe ek choti si cheez jaani aapki taraf se, because satellite link budget equations only those students can understand who knows free space propagation equation. तो कितने लोगों को फ्रिस फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन पता है? हाउ मेनी ऑफ यूर कंफर्टेबल विद फ्रिस फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन? ये इक्वेशन अगर पता है आपको तो समझो सैटेलाइट लिंक बजट इक्वेशंस आर वेरी सिंपल. सो आई वांट टू टीच यू मेजरली फ्रिस फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन. नोटेशंस जो भी हैं, 30 सेकेंड्स के लिए नोटेशंस को देख लीजिए. And if you're comfortable, tell me, sir, ठीक है, हम समझ सकते हैं. Otherwise, I'll start teaching the proof of this or the link behind this. इसके पीछे जो link है, वो बताऊंगा मैं. क्योंकि इस equation से शुरू हैं satellite link budget equations. जो भी आज हमें पढ़ना है, C by N ratio कहिए, G by T ratio कहिए, SNR ratio कहिए, EARP कहिए, ये सब link budget terms हैं. ये सब कुछ, ऑल दिस टर्म्स आर मेजरली डिपेंडिंग ऑन फ्रिस फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन. सो डू यू नो फ्रिस फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन? और शैल आई हैव टू रिवाइज दिस, रिवाइज दैट वंस? एक बार रिवाइज करूं या आप लोगों को पता है? क्योंकि इसमें टर्म्स तो एक्सप्लेन कर दो. लेट मी एक्सप्लेन द टर्म्स. कि मान लीजिए देर इज एन ग्राउंड स्टेशन हियर, and this ground station is transmitting PT power, transmitted power. Satellite pe how much is the power you are going to revise, PR? ये कैलकुलेशंस बहुत ही जरूरी हैं. परिमला एंड अरुण, श्योरली आई एम रिपीटिंग फॉर यू ओनली, बिकॉज स्टूडेंट्स इन सैटकॉम देर आर थ्री वाइटल एरियाज विच आर वेरी टफ. वन इज द ऑर्बिट्स एंड द टाइप्स ऑफ ऑर्बिट्स. सेकेंड इज लिंक बजट इक्वेशंस. थर्ड इज केपलर्स लॉ ऑफ मोशंस and other aspects involving controls, AOCs and such things. So I thought I should repeat today link budget equations very seriously. So what is link budget equations? This, given that you have a satellite in the air and given that this is free space, a wave is transmitted, how much is the received power for a given transmitted power? ये होती है लिंक बजट इक्वेशन. काफी लोगों का डाउट ये आएगा
सर आप बोल रहे कि ये फ्री स्पेस है, सो फ्री स्पेस में नो एटेन्यूएशन, नो लॉस, सो देयरफॉर पीटी शुड बी इक्वल टू पीआर। ऐसा नहीं होता है ना, वो है तो फ्री स्पेस, कोई लॉस नहीं है, बट स्कैटरिंग भी तो होती है, डिस्पर्शन भी तो होती है। सो डोंट टेल मी कि पीटीआर इज इक्वल टू पीआर। लॉस नहीं होने के बावजूद भी पीटी इज नेवर इक्वल टू पीआर। तो कितना है रिसीविंग पावर एट द सैटेलाइट, कितना है रिसीविंग पावर एट द ग्राउंड स्टेशन, अगर उल्टा करे तो उसको। दिस इज वाइटल स्टूडेंट्स, ये सबसे वाइटल है। इसी को बोलते हैं फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन। इसी से जुड़ा हुआ है सैटेलाइट लिंक बजट इक्वेशंस। सो सैटेलाइट लिंक बजट इक्वेशंस मतलब, डोंट थिंक बजट मतलब पैसों के बारे में है। मोस्ट पीपल थिंक सर बजट मीन्स इज इट अबाउट मनी। बजट ऑफकोर्स मीन्स फॉर द पावर, सैटेलाइट लिंक पावर कैलकुलेशंस। इट इज नॉट मनी कैलकुलेशंस ऑफ लॉन्चिंग, पावर कैलकुलेशंस। सो कितना रिसीव्ड पावर है, दैट्स वॉट विल बी डिपेंडिंग ऑन द ट्रांसमिटेड पावर, बिकॉज द पावर विल जनरली स्कैटर आउट। वो पीटी इज नॉट इक्वल टू पी आर बिकॉज द पावर स्प्रेड्स आउट लाइक दिस स्कैटरिंग। सो ऐसा फैलते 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 यू गेट ओनली अ स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ द पावर। द पी आर इज क्वाइट लेस देन पीटी बिकॉज ऑफ डिस्पर्शन, बिकॉज ऑफ स्कैटरिंग, फैलने की वजह से, स्प्रेड आउट होने की वजह से। दिस इज वॉट वी कॉल इट एज पाथ लॉस। अक्सर यही जरूरी होती है। सो चलिए शुरू करते हैं पाथ लॉस कैलकुलेशंस, डिस्पर्शन लॉस कैलकुलेशंस, फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन कैलकुलेशंस एंड सच थिंग्स। सो इफ यू स्टार्ट द डिस्कशन फॉर इट स्टूडेंट्स, कैन यू ऑल टेल ए स्मॉल लॉजिक। आपको पता है ना कि पावर डेंसिटी पीटी बाय 4 पाई आर स्क्वायर, पीटी बाय 4 पाई आर स्क्वायर इज द पावर डेंसिटी एट द सैटेलाइट फॉर आइसोट्रोपिक ट्रांसमिशन। अगर वो मेरी ग्राउंड स्टेशन आइसोट्रोपिक हो तो, ग्राउंड स्टेशन, बट इफ इट इज नॉट आइसोट्रोपिक, अगर ये आइसोट्रोपिक नहीं है तो यू हैव टू मल्टीप्लाई विथ जीटी। सो दिस इज व्हाट इट इज फॉर प्रैक्टिकल एंटीना। For practical antenna, I hope you got it. Arun, thanks for reminding me. Smart board, कल पक्का मैं smart board पे पढ़ाऊंगा। Actually, I'm still in village and यहाँ पे lockdown चल रही है। In fact, we have a lockdown happening here and in Andhra, so I could not reach in time and could not come to the smart board. We have only morning 6 hours of time to travel, so that's why. I hope you got it. So practical antenna होने से ये isotropic से कितना बेहतर है, GT times बेहतर है। What is GT? It is the gain of the transmitting antenna. In fact, smart board is good. और हाफ द बोर्ड में ही ब्लॉक कर देता हूं। अभी तो कम से कम मैं एक कोने में हूं, स्मार्ट बोर्ड में पढ़ाऊंगा तो आधा बोर्ड में ही ब्लॉक कर देता हूं। फिर भी आप लोगों का फील आती है मैं जानता हूं, बट पक्का कल तो मैं पहुंच जाऊंगा। टुमारो मॉर्निंग आई विल स्टार्ट एंड आई विल रीच। यू गॉट द पॉइंट? सो ये आपकी पावर डेंसिटी है।
पावर डेंसिटी को 4πr² से डिवाइड करने से पावर को पावर डेंसिटी आती है, गेन से मल्टीप्लाई करने से यू गेट द पावर डेंसिटी. एनी डाउट्स एनीबडी? दिस पावर डेंसिटी यू मल्टीप्लाई विथ कैप्चर एरिया, ये आपके रिसीव्ड पावर है. सो लास्ट पॉइंट इज गेटिंग द पावर रिसीव्ड पावर. सो देयरफॉर सैटेलाइट रिसीव्ड पावर पी आर इज इक्वल्स पी टी जी टी बाई 4πr². इसको किससे मल्टीप्लाई करना है? कैप्चर एरिया से. कैप्चर एरिया AE से, वेर AE इज सैटेलाइट एंटेना कैप्चर एरिया. सैटेलाइट एंटेना का कैप्चर एरिया, माउथ एरिया, जो लैम्डा स्क्वायर बाय 4π इंटू गेन भी होती है, गेन ऑफ द रिसीविंग सैटेलाइट सैटेलाइट एंटेना. अरुण, अरुण यादव, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है ना स्मार्ट बोर्ड ना होने से? सब कुछ दिख रही है? क्योंकि जहां तक मैं देख सकता हूं, मैं भी एक मोबाइल में हूं, आई एम ऑल्सो वॉचिंग इट इन योर लाइव चैट. ठीक है, इट्स ऑल फाइन. स्मार्ट बोर्ड होता तो थोड़ी हैंड राइटिंग बड़ी होती थी, बाकी आई एम नॉट रियली फाइन. आई थिंक इट्स ठीक है. समझ में आ रही है ना वर्ड्स? परिमला, विकाश, इसका डेरिवेशन की ओर जा रहा हूं मैं. So if I transmit the PT power, how much power will my satellite receive? इतना power receive करेगा. If I transmit PT power with this gain, इस gain के साथ, with this capture area, this is the power I'll receive. And this is from antennas. ये तो antennas वाली, it's from the antennas formula. So if you now substitute this AE with this, AE ko idhar substitute kar do, so that is your final received power. This is your received power. P received is equals transmitting antenna, earth station antenna. बिकॉज ए इधर है ना, सैटेलाइट एंटीना कैप्चर एरिया. बिकॉज सैटेलाइट एंटीना कैप्चर एरिया, यू गॉट इट ना? आपकी लाइव चैट में और मेरी टीचिंग में थोड़ी गैप आएगा, डोंट वरी. आप अपने हिसाब से डाउट पूछ लो, अगर मैं आगे चला गया तो पीछे आके क्लैरिफाई करूंगा. थोड़ी सी डिले आती है YouTube में. या एक्चुअली ओके विकास राइट, थैंक यू अरुण, थैंक यू. एक्चुअली द रीजन वाई यू नो स्मार्ट बोर्ड इज प्रिफर्ड इज बिकॉज द टीचर हैज अ लाइव मूवमेंट. बट एक्चुअली इन द अनअकैडमी ऐप दिस इज इंटरफेस. अनअकैडमी ऐप में ठीक ऐसा इंटरफेस होती है, लाइव चैट होती है, मैं एक कोने में रहता हूं और लिखते रहता हूं. So after that beautiful interface ना, we don't like smart board. Actually teachers को तो smart board अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि ये हमारी एक you know we really enjoy this sort of an interface. I'm sitting, writing, you're watching. Because sir, capture area मतलब ये आपके antenna होती है ना, so इसका mouth area, जो circular mouth होती है ना. So capture area is mostly pi into some you know
स्कैपलर कहिए, आर स्क्वायर, सर्कुलर माउथ। सो पावर डेंसिटी ये जो है ना, पावर डेंसिटी आई मल्टीप्लाइड विथ कैप्चर एरिया सो दैट आई गेट द टोटल पावर। सो टोटल पावर के लिए क्या करना है, पावर पर यूनिट एरिया को एरिया से मल्टीप्लाई करना है। तो हमने एक बार इधर एरिया से डिवाइड किया तो पावर डेंसिटी आया मेरे को। फिर मैं किससे मल्टीप्लाई कर रहा हूं, एरिया से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, तो मेरे को क्या मिल रही है, रिसीव्ड पावर मिल रही है। बिकॉज एम आई क्लियर, यू वॉच इट इन फुल स्क्रीन हॉरिजॉन्टल मोड इन द मोबाइल, इट्स व्यू इज गुड। बिकॉज सर मैं ये बोल रहा हूं कि इधर देखिए, इधर देखिए, दिस इज ट्रांसमिटिंग एंटेना, ठीक है। अब इसके चारों तरफ वेव्स फैला हुआ है, देर आर वेव स्प्रेड ऑल अराउंड इट। तो इसकी पावर डेंसिटी कितनी मानी जाती है, पीटी बाई 4 पाई डी स्क्वायर और आर स्क्वायर जो भी है, ये इसकी पावर डेंसिटी है। अब मान लीजिए इस पावर डेंसिटी में हमने एक छोटी सी एंटीना रखा है इधर, वी हैव प्लेस्ड ए स्मॉल एंटीना, तो इसमें कितना कैप्चर करेंगे हम, यू हैव टू मल्टीप्लाई विथ दिस डेंसिटी विद द एरिया ऑफ दिस माउथ। दिस इज एरिया ऑफ द रिसीवर, समझ गए ना आप। ओवरऑल पावर डेंसिटी को उसकी जितनी भी माउथ है, कैप्चर एरिया है, उसे मल्टीप्लाई करना है। मधु हाय, हाउ आर यू मधु, नाइस टू सी यू, रिकवर्ड बैक, आई होप यू रिकवर्ड बैक, शुड बी। सो ये होती है फ्री स्पेस प्रोपगेशन इक्वेशन। नाउ एनी डाउट्स एनीबडी इन दिस, प्लीज आस्क मी। वेयर पीटी इज ट्रांसमिटेड पावर, GT is gain of the transmitting antenna, GR is gain of the satellite, receiving antenna के नाम पे satellite ही मान लीजिए, transmitting के जगह पे earth station मान लीजिए। Any doubts anybody in this formula? And remember, this formula can be used in radars also. मेरी नेक्स्ट वीक रेडार शुरू हो रही है, 6 क्लासेस की रेडार हैं, 6 या 7 चार क्लासेस की हैं, तो रेडार में भी यही फॉर्मूला यूज होगा। सो वेदर इट इज रेडार और वेदर इट इज सैटेलाइट और वेदर इट इज जनरल प्रोपगेशन, ये फॉर्मूला बहुत जरूरी है। सो परमिला यू आर क्लियर, अरुण देन व्हाट हैपेंस इन सैटेलाइट्स देन, मधु ऑलवेज विथ यू, मधु ऑलवेज विथ यू। ये इक्वेशन सैटेलाइट में कैसे बदल जाती है, why does this simple equation look in satellites more complicated? मतलब how does this free space propagation equation become satellite link budget equation? Because they complicated by not discussing receiving power, but they discuss something called as signal to noise ratio. जो अभी अभी मैंने इक्वेशन दिखाया आपको, जो बहुत मासूम दिख रही है, ऐसी हो जाती है क्योंकि दे राइट इट इन डेसिबल्स। सो फर्स्ट कॉम्प्लिकेशन इज बिकॉज दे राइट इट इन डेसिबल्स, क्योंकि ये जो डिनोमिनेटर टर्म है ना, इफ यू रिड्यूस दिस टर्म पीआर विल इंक्रीज। सो रिसीविंग पावर को बढ़ाने के लिए एक तो एंटेनास को इंप्रूव करो, गेन इंप्रूव करो, या ट्रांसमिटिंग पावर इंप्रूव करो। यूज वेरी गुड गेन एंटेनास, यूज वेरी गुड एंटेनास,
or increase your transmitting power or decrease your LS, decrease your losses. So that this term is called as LS, spatial loss, path loss, spatial loss, उसी को path loss भी बोलते हैं. That's what is LS. And the LS is nothing but 4 pi r by lambda whole square, where r is the distance. And they write it completely in decibels. Something like this. Taking log on both the sides, 10 log on both the sides. So such a simple equation gets slightly interestingly different in SATCOM. क्योंकि डिनोमिनेटर वाली टर्म को पाथ लॉस बोलते हैं, स्कैटरिंग लॉस बोलते हैं, लॉस ड्यू टू डिस्पर्शन ऑफ द वेव. वो लेजर थोड़ी है कि लेजर होता तो सीधा जाता था, लेजर लेजर होता तो, बट इट्स नॉट ए लेजर. सो इट एक्सपैंड्स, लॉस आएगा, चारों तरफ फैल रही है वो. इट इज नॉट ब्लाइंडली गोइंग लाइक दिस, it's spreading out like this. That's why there is a loss. So इसको अगर आप decibel में लिखिए, this is what we get, PT plus GT plus GR minus LS, where LS is loss due to spatial scattering. Now satellite में कुछ और terms भी आ जाते हैं. Still, additional terms will come. One important term is the sum of PT and GT. A PT or GT ka sum, decibel mein, or you can call it as product. So, PT into GT ka product hai hai, or PT in decibel plus GT in decibel. This is called as EARP, effective isotropic radiated power. इस टर्म का नाम EARP है. The importance of EARP is अगर GT1 होता तो, GT1 होता तो total power. What is GT1 means? आइसोट्रोपिकली रेडिएटिंग. सो अगर आप आइसोट्रोपिकली रेडिएट करो या जीटी वन हो जाए तो पीटी इज द टोटल पावर. दैट्स व्हाई वी कॉल इट एज इफेक्टिव आइसोट्रोपिक रेडिएटेड पावर. सो फर्स्ट टर्मिनोलॉजी स्टूडेंट शुड नो इज कि इतनी मासूम नहीं होती इक्वेशन. दिस टर्म इज कॉल्ड एज ईएआरपी. This term is called as LS. And finally, we write it as something like this. So therefore, I hope you understand this. We can rewrite this equation something like this now. इस पूरी equation को कभी कभी ऐसा भी लिखते हैं. That receiving power in decibel is equals, or decibel watts is equals, EARP in decibel watts plus receiving antenna in decibel minus LS in decibels. This is the way of writing it. You got the point? और ये सब ऐसी चीजें हैं जो by heart कर लो तो मजा नहीं आएगा. If you simply by heart EARP is PT into GT, you won't like it. EARP is nothing but PT when GT is 1. Effective isotropic radiated power, O power hai. Jab aap isotropically radiate kar rahe ho, total power hai wo.
सी फीडर लॉस, बैक ऑफ लॉस वो सब सब्ट्रैक्ट करना है. बिकॉज डोंट डोंट अगेन कंसिडर फीडर लॉस, बैक ऑफ लॉस एंड ऑल, यू नो दैट्स व्हाट. वो सब कंसिडर मत करो, वो सब जो भी आएगा डिनोमिनेटर में सब्ट्रैक्ट करना ही है. वो क्वेश्चन भी है मेरे पास. देखो बिकॉज इफ यू अगेन लुक एट फीडर लॉस, बैकअप लॉस, यू नो क्या बोलते हैं, यू कॉल इट एज पोलराइजेशन मिसमैच लॉस, जो भी है लॉस टर्म्स जो भी है, बस सब्ट्रैक्शन इसी में करना है. सो ऑब्वियसली ईआरपी में लॉसेस को कंसिडर नहीं करते हैं. यू अंडरस्टैंड इट? फिर भी एक बार क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा. आई विल डू अ क्वेश्चन, यू विल अंडरस्टैंड इट. राइट. बट कभी कभी एग्जाम्स इतने मासूम नहीं होते हैं कि दे डोंट आस्क यू रिसीविंग पावर. दे डोंट आस्क यू रिसीविंग पावर, दे आस्क यू रिसीविंग पावर टू नॉइस रेशियो. मतलब कभी कभी एग्जाम्स की जरूरत है पावर से ज्यादा सिग्नल टू नॉइस रेशियो का होता है. सो पीआर से ज्यादा हमें एसएनआर की जरूरत पड़ती है. सो व्हाट इज एसएनआर? लेट्स हैव अ लुक एट इट वंस. एक बार ये एसएनआर क्या होती है देखते हैं. दैट इज स्टूडेंट्स, इफ यू ऑल अंडरस्टूड पीआर, समटाइम्स यू विल बी नीडिंग एसएनआर. दैट इज the PR is equals EARP GR by LS, right? This is your signal power, this is your signal power at this satellite. What is your noise power at this satellite? Noise power is undoubtedly, power is proportional to Boltzmann's constant, temperature and your bandwidth or frequency. So Boltzmann's constant, temperature, and this is bandwidth. How many of you know this formula, students? How many of you know this formula? कितने लोगों को ये formula पता है? White noise power, general white noise power, isotropic power, power is always proportional to temperature, the bandwidth, and your Boltzmann constant is the constant. क्योंकि ऑलवेज रिमेंबर दिस स्टूडेंट्स, एनर्जी इज क्यू इंटू वी, एनर्जी इज क्यू इंटू वी फॉर वोल्टेज, एनर्जी इज एमजीएच इन ग्रेविटी, एनर्जी इज हाफ एम वी स्क्वायर इन काइनेटिक, एनर्जी इज के इंटू टी इफ इट इज हीट. If it is light, energy is h into frequency. So wave ka energy ho to h into frequency. Heat energy ho to kt. Electric energy ho to qv. Ye sab energies hain duniya ke. So energy is kt. Energy per unit time is power. Kt is energy of a temperature. एनर्जी पर यूनिट टाइम इज पावर. पर टाइम को हटा दो और मल्टीप्लाई विथ फ्रीक्वेंसी, दैट इज बैंडविड्थ. सो दैट इज व्हाट वी कॉल इट एज नॉइस टेम्परेचर, टेम्परेचर टी, नॉइस पावर. सो कभी भी कोई भी टेम्परेचर है, रैंडमनेस है, तो देर इज सम नॉइस. सो देयरफॉर स्टूडेंट्स, इफ यू डू पीआर बाय, यस पीआर बाय नॉइस पावर, if you do PR by KTB,
this is called as SNR or C/N. God knows why they call it C/N in satellites. सिग्नल टू नॉइस रेशियो को C/N बोलते हैं, जबकि SNR बोलना चाहिए उसे. सो दैट दिस इज EAR. जस्ट अ मिनट, अरुण फॉलोइंग ना, फील फ्री स्टूडेंट्स, वी डोंट नीड हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स कमिंग. जितने भी आ रहे हैं, हर किसी को समझ में आए तो काफी है. In the plus class, my EMT class, there we have 300 students. Live में भी 100-150 आते हैं. हर किसी को समझ में आना जरूरी है. That is our motto. We don't want semi-serious students just casually coming. We want serious toppers coming here. हम लोग उसी के लिए पढ़ाते हैं. Casually YouTube हैं, movie देखते देखते आ गए. We don't want such people. We just need people who are excellently following. Yeah, Harshal, C/N is no doubt carrier to noise, but carrier से ज्यादा signal बोलना चाहिए ना. You're right. Carrier to noise के लिए C/N बोलते हैं. Carrier is nothing but generally the modulated carrier के लिए carrier बोलते हैं ना. Modulation में carrier word use करते हैं ना. Received power is signal ना. Earth station से signal ही तो आती है ना. Yeah, so Arun, I'm really sorry, I forgot putting in the group. I'll put it. Today I'll just put it. I'll upload it. PDF upload kar dunga. Kal ka important hai PDF. This of course may be handwritten na. So phir bhi all formulas will be there. So that's where SNR or C/N, carrier to noise or signal to noise, is finally EARP into gain of the satellite by KT into B into LS. This is also important parameter of the satellite, which is called as gain to temperature ratio. Gain of the satellite by the noise temperature. मतलब कितनी उसकी gain है, directivity है. What is its noise temperature? That's also important. So that C/N is equal to EARP KBLS into C/N. See how they modify and make things more complicated. कितने simple से issue है वो, कितना कॉम्प्लिकेट कर देते हैं देखिए. सो देयरफॉर दैट्स व्हाट इट इज. C/N रेशियो इज अल्टीमेटली PR बाय KTB इज ERP इनटू GT. गेन टू टेम्परेचर रेशियो, बैंडविड्थ, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट एंड LS. So it's all about terminology and learning the terminology. One of free space propagation equation ही है. अब extra कोई भी loss, back off loss, वो loss, ये loss जो भी है, बस denominator में add कर दो. मतलब एक और term LS add कर दो, LB add कर दो. All the denominators, all the loss terms you can just multiply the denominator. You got the point? That's it. So लिंक बजट टर्म्स में मेरे को ज्यादा कुछ नहीं पढ़ाना है. C/N रेशियो का मीनिंग, EARP का मीनिंग, GT का मीनिंग, बस. कैन वी लुक एट सम प्रॉब्लम्स नाउ? कुछ क्वेश्चंस की ओर जाते हैं. सर विथ दिस थ्री फॉर्मुलास और दिस थ्री फोर स्लाइड्स, कैन आई हैंडल एनी क्वेश्चन इन इसरो एंड ESC? ESC में तो पक्का, ESC में कोई भी क्वेश्चन से हैंडल कर सकते हो प्रॉब्लम्स. इसरो समटाइम्स दे गेट स्लाइटली टफर देन दिस. तो सच बोलूं तो इसरो में कुछ क्वेश्चंस देखना जरूरी है,
जिनका लिंक कनेक्शन मुश्किल है, आई एम नॉट सेइंग दैट यू कांट डू इट, उसमें ना लिंक आना थोड़ी मुश्किल है, वो आइडिया स्ट्राइक होना मुश्किल है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, वरना थ्योरी तो यही है, द थ्योरी इज एज सिंपल एज दिस, नो डाउट अबाउट इट, बट योर एबिलिटी टू लिंक टू द कॉन्सेप्ट इज इंपॉर्टेंट. सो लेट मी जस्ट गेट यू सम ईएससी स्टैंडर्ड क्वेश्चंस टुडे. सो लेट मी जस्ट गेट यू सम ईएससी स्टैंडर्ड क्वेश्चंस. सो पहला क्वेश्चन देखिए इधर, और किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं. इफ एनीबडी हैज गॉट एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी. नवनीत रंजन, बिट एरर रेट, दिस इज समथिंग इन डिजिटल कम्युनिकेशंस एंड बिट एरर रेट इज नथिंग बट जस्ट नॉइस. You can't exactly call it as SNR. It is equivalent to noise. So you should not completely relate BER to SNR. Not completely. You can only relate bit error rate to just noise. More the bit error rate, more the noise. Tomorrow in an academy learning app, I'm doing some very interesting classes recently. Maine kuch top 10 jobs in 2021 ki bolke kiya, 400 students live. So kuch bahut interesting classes kar raha hu main practical electronics ke bare mein, apart from gate coaching. Matlab I'm not blindly with coaching, learning formulas, uske alawa kya kar sakte hain main padha raha hu. So recent 4-5 classes have been very interesting in an academy learning app. Kal ek aisa class hai practical communications ke bare mein. Practical communications aur actually hum log jo textbooks mein padhte hain usme kitna farak hai, I'll be teaching you tomorrow. So do join me like that. In fact I did one class on practical electronics. A class maine, I just did it for understanding the future technologies of 2025, आने वाले technologies क्या हैं, jobs किस में ज़्यादा हैं, so those things I'm doing. So इसका answer बता सकते हैं कोई भी? Anybody is the answer for this? forty decibel is the output power. Back off loss 3 dB है already. So 40 dB में से you already have a loss of 3 dB. You also have a fader loss of 3 dB. Right? So students keep this in mind always. कि आपकी ट्रांसमिटेड पावर के साथ साथ यू हैव ए बैक ऑफ लॉस एंड ए फेडर लॉस. सो पक्का दिस टू हैव टू बी कंसिडर्ड. बट द गुड न्यूज इज देयर इज अगेन ए 4 डीबी ट्रांसमिटिंग एंटीना अगेन. सर ये बैक ऑफ लॉस और फीडर लॉस को कंसिडर क्यों करना है? स्पेशली आई थिंक somebody asked me this doubt, Vikash. इनको इसलिए कंसिडर करना है दिस 4 डीबी एंड सॉरी दिस 3 डीबी एंड 3 डीबी बिकॉज दे आर एट द सैटेलाइट इटसेल्फ सॉरी दे आर एट द यर्थ स्टेशन इटसेल्फ. वो यर्थ स्टेशन पे लॉसेस हैं वो. So, आपकी पावर जाने से पहले लॉस हो रही है. यू आर लूजिंग सम पावर बिफोर यूर ट्रांसमिटिंग इट. सो दैट्स वेयर द आंसर इज 38 dB बट नॉट 40 dB. आई होप यू गॉट दिस. द बैक ऑफ लॉस इज प्योरली योर लॉस एट द ट्रांसमीटर. Fader loss is purely your loss at the transmitter.
फीडर लॉस मतलब एंड इट्स इट्स नथिंग बट योर लॉस ऑफ योर वायर वायर कनेक्शन कपलिंग लॉस. बैक ऑफ लॉस मीन्स लॉस बिकॉज ऑफ अदर डायरेक्शंस. सो ये दोनों लॉसेस आपको ट्रांसमिटिंग पावर में कंसिडर करना ही है. व्हाट आई मीन टू से इज योर एंटीना इज लाइक दिस. जो केबल कनेक्ट कर रहे हो यहां पे लॉस है. दिस इज कॉल्ड एज फीडर लॉस. बैक ऑफ लॉस मीन्स लॉस इन द बीम. आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि आपकी रेडिएशन ऐसी होना चाहिए बट रेडिएशन थोड़ी बहुत ऐसा भी होती है. सो यू हैव टू कंसिडर दैट ना. तो बीम लॉस भी कंसिडर करना है फीडर लॉस भी कंसिडर करना है. सो दैट्स व्हाई आई हैव टू कंसिडर बोथ द लॉसेस. एनी डाउट्स एनीबडी? क्लियर? सैटकॉम के थ्री वाइटल एरियाज के लिए मैंने थ्री क्लासेस प्लान किया. ऑर्बिटॉल्स orbitals and second important is this calculations link budget calculations and the third is understanding of Kepler's laws. Most questions come from it, no doubt. AOC, TT, telemetry tracking, wo theory areas bhi important hai, no doubt they're important, but ye exams ke liye important hai. What is the maximum signal propagation time for a geosynchronous satellite transmission system? Maximum signal propagation time. So Arun, मेरे सैटकॉम के बाद रेडार भी है और वो पक्का स्मार्ट बोर्ड पे ही होगा. एंड ऑफकोर्स टुमारो ऑल्सो इट विल बी ऑन स्मार्ट बोर्ड. टुमारो इट्स केपलर्स लॉस. थोड़ी थीरी पढ़ेंगे उसके बाद प्रॉब्लम्स करेंगे ऐसा ही. थोड़ी थीरी थोड़ी प्रॉब्लम्स. So maximum signal propagation time, time delay is the distance 2 into 36,000 kilometers by the velocity 3 into 10^8. This is the maximum delay you can expect, time delay. So how much are you getting this? 12 24 24. So that should be no it should be accurately. If you look at it, I think it should be coming to be 12 24 and 24 and then 10^-2. That should be 240 milliseconds. So will you go for 280 or will you go for 220? इसमें 220 के साथ जाएंगे कि 280 के साथ जाएंगे? क्योंकि हमारी कैलकुलेशंस के हिसाब से तो यू गेटिंग इट 240. यू विल गो विथ 220 क्योंकि एक्यूरेटली इट इज 35,786. इनफैक्ट इफ यू नो 786 इंपॉर्टेंस, द ब्यूटी ऑफ 786 इज हियर. सो हमने अप्रोक्सीमेट किया इसको लगभग 36,000 से, तो इसीलिए थोड़ी ज्यादा आया. But accurately it is 35,786. So 220, 240 say kami aayega, that's going to be 220 itself. Got it now? Recent ESC question hai. So students, SATCOMs, ye koi bhi topic, koi bhi subject padhte ho na, pehle sabse simple basics padh lo, get your basics right. Uske baad questions pe lag jao. एंड इफ द क्वेश्चन आर नॉट एबल टू बी फॉर्म्ड, मतलब क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, तो कुछ तो गड़बड़ है थीरी में या टीचर में या आप में, कुछ तो गड़बड़ है. यू हैव टू गिव द क्वेश्चन टू द टीचर और यू हैव टू आस्क योर सेल्फ कि क्या गड़बड़ है. बिकॉज आफ्टर लर्निंग सम थीरी यू हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन, यू शुड बी एबल टू सॉल्व इट. चलो,
What is the transmission path loss for a geostationary satellite signal for an uplink frequency of 6 GHz? कितनी path loss expect कर सकते हैं आप? So tomorrow Kepler's laws and few more areas. Satcom के लिए मैंने 3 classes plan किया, but I think one more will also be useful for one more class अगर हो सके तो plan करेंगे. Radar के लिए I planned I think around 6-7 classes I think 6 classes तक plan किया मैंने शायद. And they'll be on Friday Saturday. Every Friday Saturday there'll be a class YouTube class now. So, ये कैसे कैलकुलेट करेंगे ट्रांसमिशन पाथ लॉस. दिस इज एल एस विच इज 4 पाई डी बाय लैम्डा होल स्क्वायर. बस ऐसे बाई हार्ट नहीं करना है इसको सर. 4 पाई डी बाय लैम्डा स्क्वायर बाई हार्ट है मेरे को. इंस्टेड ऑफ बाई हार्टिंग इट यू शुड नो द सीक्वेंस एट ऑट. ये सीक्वेंस जो पढ़ा है ना मैंने वो आना चाहिए. टर्म्स क्या है इसमें. सो यू शुड नॉट जस्ट बाय हार्टेड, यू शुड नो एवरी टर्म इन इट. मतलब इफ नेसेसरी यू शुड बी एबल टू डू द डेरिवेशन देयर. सर पावर डेंसिटी इज पीटी बाय 4 पाई आर स्क्वायर. आई मल्टीप्लाई दिस विद सो एंड सो. सो ये मल्टीप्लाई किया तो ये आएगा. सो व्हाट इज लैम्डा हियर? 3 into 10 power 8 by 6 into 10 power 9. So lambda is coming to be 1 by 20. So that's where LS is. 4 pi distance is 36 into 10 power 6. Into 20 whole square. You got it? So 10 power 12 के आसपास, 10 power 12 या उससे शायद थोड़ी ऊपर ही आ रही है. So distance is 36,000 kilometer. So how much is your LS students now? I mean how much is the LS value coming to be? 144, 288, 36 force 144, 288 pi into 10 power 7 whole square. So 10 पावर 16 के करीब आ रही है ये. 14, 16 या 18 के करीब आ रही है. आई थिंक इट कम्स वेरी क्लोज टू 10 पावर 18 बिकॉज दिस इज 288 पाई ना. ये भी 288 पाई है. सो इफ यू गॉट कैलकुलेटर अरुण यादव कैन यू टेल मी हाउ मच इज दिस कमिंग टू बी? आई थिंक इट्स 184 डीबी. ऑप्शन सी लग रहा है मेरे को भी विकास सा. It's option C, no doubt. Parimala, what a calculator. Exactly value ke liye. Because 300 into 3 approximately, yeah, 300 into 3, that's 1000 approximately, 10 power 10 approximately. Yeah, it's coming around 10 power, this is approximately 1000. 1000 10 power 20 के आसपास आ रही है. दिस इज 10 power 20. इट्स कमिंग अराउंड 200 डीबी. दिस इज द आंसर. या इवन आई डोंट हैव अ कैलकुलेटर विथ मी. जनरली आई डोंट रियली कैलकुलेट. सम ऑफ माय स्टूडेंट्स कैलकुलेटेड एंड गिव इट टू मी इवन इन द प्लस क्लासेस.
आई एम नॉट दैट केयरफुल विथ आंसर एंड ऑल, बट मुझे लगा कि अप्रोक्सीमेटली ये सही है. 288 पाई इज अप्रोक्सीमेटली यू नो 288 इंटू 3.14, सो दैट्स अप्रोक्सीमेटली 300 इंटू 3, जो लगभग यू नो अराउंड 1000 के आसपास होगा. सो 1000 के आसपास, सो दैट्स 10^3 एंड 10^20, सो 200 dB अप्रोक्सीमेटली. सो स्टूडेंट्स, द मीनिंग ऑफ यू नो व्हाट आई टॉट यू हियर इज 200 dB का मीनिंग पता है? और लेट मी जस्ट टेल यू व्हाट एक्चुअली आई मीन हियर. ऑलवेज रिमेंबर अ स्मॉल पॉइंट स्टूडेंट्स, एक छोटी सी पॉइंट याद रखो हमेशा. वेन एवर यू हैव एनी पावर एंड इफ यू एक्सप्रेस इट इन वाट्स एंड इफ यू टेक लॉग ऑफ दिस पावर, यू एक्सप्रेस इट इन बेल्स और वाट्स. लॉग लेने से बेल एड करना है. एंड इफ यू मल्टीप्लाई विथ 10, दैट्स वॉट इज डेसी. सो जनरली पावर का यूनिट्स वाट्स होती है. अगर आप 10 लॉग उसके साथ लेते हो तो वी से डेसिबल वाट्स ऑफ पीटी. तो जब यहां पे एलएस मेरे को 10^20 आया, विच इज व्हाट आई हैव टेकन 10 log 10^20, विच इज व्हाट इज 200 डीबी. यू गॉट द पॉइंट? सो व्हाट डज 200 डीबी मीन? ए फॉल ऑफ 10^20 टाइम्स. 200 dB लॉस का मतलब 10^20 टाइम्स लॉस हुआ. सो दैट्स फ्रॉम माय साइड स्टूडेंट्स, टुडेस क्लास लिंक बजट कैलकुलेशंस. सो सी यू ऑल ऑफ यू इन द नेक्स्ट क्लास टुमारो. कोई डाउट्स है तो रुक जाइए, अदरवाइज यू कैन लॉग आउट. सो लिंक बजट इक्वेशंस, लिंक बजट फॉर्मूलास. बाय स्टूडेंट्स, सी यू.